सर मैं कॉल करूंगा कि प्रिंसिपल साहब आ गए एंड रेडी मासूम रेडी ऑर्डर एंड साउंड कैमरा बैकग्राउंड एक्शन बैकग्राउंड मूवमेंट चलो हम लोग खुश हो रहे एक्शन अजय लाउड करो और थोड़ा हाँ पीछे सब लोग और एंजॉय बैकग्राउंड फर्स्ट गोल के बाद मैच शुरू होने वाला है क्या कर रहे थे एक गोल के बाद गाड़ी आई और वो आते उतरे ये भी बन देखेंगे ना ये अभी रिहर्सल थी ना कौन सा ये जो की है चलो फिर टेक करें ओके डन ले लीजिए ओके चलो श्री राजा गाड़ी बुलाओ मीडिया अपनी हमारी फिल्म मीडिया जो एक्टर्स एक्टर्स मीडिया जल्दी जल्दी चानी एक्टर्स बैग किधर अपना इधर ही रखा है ना बैग really good to see you both. Same tell here, us, thank you. Tell us about your, you know, what character you're playing in the film Chidiya Ghar, you know, though we can make out it's about sports, football. First of all, the film is called Chidiya Khana. And it's a CFSI finance film, and it's actually a children's film which deals with a lot of motivation that is supposed to be given to a lot of youngsters who want to play sports but because of a lot of technicalities they cannot. So we are using football as a medium to convey this message to everybody that if you have hope and optimism, everything is possible. Okay, and the biggest technicality that is a hindrance here is the lack of spaces. So we are addressing that issue primarily, that even if kids do want to play a certain sport, where are the open spaces for kids? There is every reason for a land being usurped for various reasons, but for sports. So yes, that's where this film comes in. And
the part that I play is Vibha. I'm the boy's mother, who, the boy who plays a sport. She comes from some place in Bihar and she's on the run. She has her own backstory that she's on the run and she's here in the city of Bombay, of Mumbai, sorry. She's the city of Mumbai. And here's where she feels there's so much crowd that she can get lost in a crowd. So she definitely has some secret that she's running away from. And she tries her best to get her child away from the spotlight. She feels wherever he goes, he has to play a sport. But eventually, yes, she faces her own demons and the boy gets to play the sport. And it's the end of the film. We know that we have to have our winner on our hands when it comes to the right thing to do. Okay, Rajeshwari, जैसे आपने बताया आप बिहार से belong कर जी कुछ खास language को लेके भी कुछ खास नहीं अच्छी खासी मैंने खास करके नो जब हम बिहार की बात करते हैं हम एक middle class family की बात करते हैं उनका कपड़े पहनने का तरीका उनके बुंदे छोटी-छोटी चीजें detailing इन detailing में ही सारी बात होती है जो बारीकियां होती हैं इन पे तो of course shooting से बहुत पहले से शुरुआत हो जाती है right from the costume to everything लहजे की जहाँ तक बात है of course जो भाषा है उस पर अच्छी खासी मेहनत की है हमारे पास ऐसी एक्ट्रेस थी जिनको जो वहीं से हैं और उनके साथ बैठ करके मैंने अपनी लाइनें कई बार कही बिकॉज उस भाषा में अपना एक रस है बोलने का एक तरीका है आई थिंक वो गाते हैं मुझे इतनी मीठी भाषा है उसे पकड़ना ज़रा मुश्किल रहा लेकिन हो गया ओके प्रशांत इसमें भी क्या ग्रे किरदार करते नजर आएंगे और I was very surprised actually because this role involves playing a lot of football and being a mentor to a kid who is very keen about playing this. मैं according to the film मैं बचपन में बहुत football खेला करता था और मैं school का captain भी रह चुका हूँ इसी ground में खेल के कुछ cup वगैरह सब जीता मैंने और finally ये cause ये है कि ये ground जाने वाला है तो अगर ये match नहीं जीतते हैं तो ये ground जा सकता है तो उस stage पे I decide that you know कि मुझे कुछ अपना पुराना experiences में use करके इन बच्चों को जो है थोड़ा train करके उनको इतना तैयार करना चाहिए कि मैं उनको अच्छे players बना सकूं ताकि जो एक final pivotal match है उसमें वो लोग बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकें ताकि जो politicians और जो बाकी लोग जो influential लोग जिसमें involved हैं वो थोड़े से उनका मन इस municipal school के लिए positive हो जाए। ओके football पे बहुत टीमें बन चुकी हैं बन गई हैं industry में किस तरह से अलग होगी? Do we understand what you have said just right now? It's about kids क्योंकि John Abraham भी करते हैं बहुत सी फिल्में बन चुकी हैं football की एक प्रभात भट्टाचार्य भी फिल्म बना रहे हैं I don't know whether you are aware or not इसमें सबसे पहली बात तो जॉन अब्राहम नहीं है, you know तो या बहुत different है और definitely जो film जिसमें उन्होंने काम किया उससे तो definitely better ही बनी है, you know तो सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि ये इस तरह की football film नहीं है जिसमें कि लोग जो हैं सिर्फ football खेल रहे हैं यहाँ पे this film deals with a lot of people who are very interesting people and their emotional growth from the beginning of the film towards till the end of the film and how at a very small level success is achieved through hard work and through diligence and यहाँ पे कुछ ऐसे कुछ खास हम लोग किसी भी चीज़ को खामखा ग्लैमराइज करके या कुछ ज़्यादा एंटरटेनमेंट करने के लिए कुछ भयंकर ऐसे उठपटांग चीज़ें नहीं कर रहे हैं हम लोग बहुत ही नॉर्मल और सादी तरीके से मनीष इसको इस फिल्म को बना रहे हैं एंड वी आर ऑल एंजॉयिंग दिस प्रोसेस जहाँ पे फिल्मी पना बहुत कम है और जो एक्चुअली जो खेलना है या जो एक्चुअल जो इमोशंस हैं वो काफ़ी रियल हैं और यही सब चीज़ें हैं जो इस फिल्म की हुक हैं जिससे आपको लगेगा कि हाँ बहुत ही सीधे और सादी तरीके से इन लोगों ने एक कहानी आपको बताई है और विच इज़ मोर इंटरेस्टिंग देन ऑल द नेम्स दैट यू जस्ट मेंशनड प्रशांत बहुत लंबा चौड़ा खास बात का एक लिस्ट सुना दिया See, everybody tries to make a good film. हर एक के पास एक कहानी है एंड एवरीबडी आई थिंक वी ऑल सेट आउट कि हम जो बनाने जा रहे हैं वो कन्विक्शन से बना लें ये हम कहानी बता रहे हैं और ये कहानी हम अच्छी तरह से दिखा दें सो फिल्म कितनी अलग होगी नहीं होगी दैट वी डोंट नो बट वी नो फॉर श्योर दैट इट विल बी अ गुड फिल्म थैंक यू थैंक यू थैंक यू
इसमें कोई पावर है गर्ल किसी को कृष्ण ना बन जाओ चलो रोल है रवि जी सबसे पहले तो एक फिल्म के बारे में जानना चाहेंगे चिड़ियाघर किस तरह की ये फिल्म होगी चिड़ियाखाना ये बिहारी बॉय है जो महाराष्ट्र में आता है और उसमें मुंबई शहर में और कैसे एक चौल में घनी मराठी चौल में जाता है और कैसे अपने उसका सर्वाइवल होता है कैसे भाषा कल्चर सब चीज़ें बीच में आती है और कैसे वो सबका दिल जीतता है ये उसको लेके कहानी है और बहुत सुंदर कहानी मैंने मनीष तिवारी जी के साथ पहले इशक फिल्म की थी उसमें उन्होंने बहुत पावरफुल रोल दिया था तो उन्होंने जब कहा कि आपके लिए एक रोल है और आप ही करेंगे तो मैंने उनको तुरंत कहा कि बिकॉज मैं उनको बहुत लाइक करता हूँ एज अ मैन एज अ टेक्नीशियन और मुझे उनसे उम्मीद है कि NFDC चिल्ड्रन फिल्म के लिए बना रहे हैं भारत सरकार के लिए फिल्म तो ये बहुत अच्छी फिल्म बनाई है उन्होंने बहुत सुलझा हुआ किरदार दिया और मैं उस स्पेशल अपीयरेंस के लिए मैंने उनको हाँ बोल दिया क्योंकि आपने बताया कि एक बिहारी बॉय का किरदार है तो बिहारी जो लहजा है वो भी बोलते हुए आप दिखाई देंगे हालांकि हमें आपको तो आती है लेकिन फिल्म में बोलते हुए आप दिखाई देंगे हमने वो खड़ी हिंदी रखा है तो मेरी वो भाषा से तो लोगों को पता चल ही जाता है मैं खड़ा रहता हूँ मैं अंग्रेज़ी भी बोलूँ तो पता है कि हमारा हीरो है वो एक हमारी इमेज पूरे देश में बनी गई कि ये हमारा सुपरस्टार है सो हालांकि मुझे बहुत सारी भाषाएं आती मैं तेलुगु भी करता हूँ फिल्म में कन्नड़ा भी करता हूँ तमिल भी करता हूँ सो बट नो प्रॉब्लम जी तो आज का क्या कुछ सीक्वेंस हमें देखने को मिल रहा है आप भी आज का शूट कर रहे हैं नहीं नहीं आज हम आप लोगों को मिलने आए हैं मीडिया को जी बिल्कुल आपका कैरेक्टर इसके बारे में क्या बताना चाहिए मेरा कैरेक्टर है कि मैं अपनी बहन को ढूंढने आता हूँ मेरी बहन राजश्री है और राजेश्वरी मेरी गर्लफ्रेंड थी इशक में इसमें मेरी सिस्टर है और मैं अपनी बहन को बहुत सालों से 13-14 साल से ढूंढ रहा हूँ मुझे पता चलता है कि मुंबई के इस चौल में रह रही है और मैं उसे आके यहाँ पकड़ लेता हूँ फुटबॉल के ऊपर इसके पहले भी बहुत सारे मूवी बन चुके हैं क्या इसमें कुछ यूनिकनेस देखने मिलेगा इसमें एक बिहारी बॉय कैसे अपने अपने आप को सर्वाइवल करता है कैसे एक इमोशन जगाता है वो देखने मिलेगा और वो बहुत कमाल की ब्यूटी होगी यहाँ पे कम्युनल चीज़ें हमेशा लोग करती है तो उसमें ये कैसे एक अच्छे से अपने कैरेक्टर को लेके भाषा को लेके अपने टैलेंट के हिसाब से कैसे ये दूसरे समाज के लोगों को जीतता है वो इस फिल्म में देखने मिलेगा क्योंकि फुटबॉल पर कई सारी फिल्में भी आई हैं रवि जी तो ये कितना छाप छोड़कर जाएगी आपके अनुसार एक ऐसे ह्यूमन ये बहुत अच्छी है बिकॉज ये टैलेंटेड एंड एक्टर और ये बहुत रियलिस्टिक जैसा आप लोग देख ही रहे हैं कि बहुत ही रियलिस्टिक वाला सिनेमा होगा नहीं तो चिल्ड्रन फिल्म वाले इसको एक्सेप्ट करते ही नहीं तो मुझे लगता है बहुत रियलिस्टिक तरीके से ये शूट होगा इसका जी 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 तो कब तक आ जाएगी रवि जी हालांकि ये सवाल तो डायरेक्टर से होना चाहिए लेकिन अगर तो ये मार्च तक डायरेक्टर सोच रहे हैं कि नेक्स्ट ईयर मार्च तक आ जानी चाहिए फिल्म बिकॉज अभी क्लाइमैक्स आज शूट कर रहे हैं तो आई थिंक सो विल गेट ओवर एंड मार्च तक आ जाएगी सर इसके बाद आपकी अपकमिंग कोई प्रोजेक्ट जूली 2 है मेरी मोहल्ला सी रिलीज पर है तेलुगु फिल्म है कन्नड़ा एक ख़त्म किए एक गुजराती भोजपुरी ख़त्म किए अभी एक और हिंदी रांची पुलिस करके मैं रांची से आ रहा हूँ अभी कल रात को आया फिर वापस जाना है शेड्यूल फिर लगातार काफ़ी फिल्में ट्रांजेक्शन ऑफ बैंक एंड लेस सफिशियंट अमाउंट इज देयर बाय सो पीपल आर नॉट गोइंग टू वॉच द फिल्म बट नाउ दिस फिल्म इज डूइंग वेल आलिया भट्ट फिल्म सो things will get normalized humko umeed hai ki things should come on track and I'm in complete support with prime minister mr narendra modi ji that he's done a great thing which is black money ek bahut there's a dirt which is we are suffering from many years
and execution was thoda sa execution and things were like, you know, because the country is huge, 125 crore of population, so we definitely suffering, everybody suffering, job to things, to offices, to money. Now today is the salary day, things will definitely be, yeah, but now the country is in support. The country, I believe, people are trying to be in support with the government, they are trying to be support with their prime minister, and we are fighting the battle. Yeah, everybody is suffering from top to bottom, whether it's star, actor, normal man, common man. Villagers are suffering the most, Brahmins, because wahan pe banks nahi hai, logon ke paas bank accounts nahi hai, they don't know how to operate the mobile, they don't know what is Paytm transaction, they don't know, there are many things, huge country, huge problems, you know. Okay, Javed Akhtar saab mentioned, you know, the disaster of Rock On 2 because of demonetization. What's your take on this? Yes, yeah, of course, yes. So that got definitely affected because of the money crunches. Yeah, after that, many film release, which all are affected. People are not going, people are not buying, people are not going to malls. Everything, every business is affected. Yeah, it does, definitely. Thank you so much, sir. Thank you, Raviji. Thank you so much. Contract, all contract. आपकी मूवी जो आ रही है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? जी सर, आपकी जो मूवी आ रही है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? कौन सी मूवी? चिड़िया खाना। ये बोलिए, 175 मूवी में कौन सा बोलूँ? नहीं नहीं सर, हाँ, इसके बारे में क्या कहना है? बहुत अच्छी फिल्म है, नहीं तो हम लोग काम करने के लिए क्यों तैयार होते हैं? चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी की फिल्म है, हमें राइटअप जो लिखा गया बहुत अच्छा है, बहुत ही सुंदर है। सर, आपके कैरेक्टर के बारे में थोड़ा बताइए। हम प्रिंसिपल का रोल कर रहे हैं, स्कूल का प्रिंसिपल, जो परेशान है स्कूल को लेकर के, जो गवर्नमेंट वापस ले रही है, लीज ख़त्म हो गया है, मैदान ले रही है, उस मैदान को रोकने के लिए मेरा स्ट्रगल है और स्कूल का डिसिप्लिन है, एंड हमारे पास टीम है कि नहीं उसको प्रूव करना है मेयर साहब को, और यही खेला है हमारे साथ मेयर साहब का, भाऊ का, प्रशांत नारायण का, और लास्ट में गेम होता है जो आप देख रहे हैं, और उसमें हमारे बच्चे जीत जाते हैं और हम अपने स्कूल को, इस मैदान को बचा पाते हैं जो 50 साल से झोपड़पट्टी के पीछे थी। ये बहुत मिडिल क्लास लोगों की स्ट्रगल है जो सटल वे में इन्होंने दिखाया है। सब प्रिंसिपल्स के रोल देखा है तो बहुत जन ने निभाए अलग अलग टाइप के, तो आपके कैसे देखे, स्ट्रिक्ट या थोड़ा नॉर्मल? वो फिल्म देखिएगा कैसा किया है मैंने, मैं अलग अलग करता रहता हूँ। प्रिंसिपल के बहुत नहीं निभाए हमने, बहुत लिमिटेड में निभाया। नहीं सब बहुत और जन ने भी निभाया, तो आपके कैरेक्टर कैसा रहेगा उसमें? हम किसी और को देखते ही नहीं है, हम बेटा अपना करते हैं। मेरे बारे में इंक्वायरी कर लोगे तो मिल जाएगा तुमको। ओके, क्योंकि फिल्म फुटबॉल के ऊपर है, आप कितना प्रिविलेज फील करते हैं कि इस तरह से फिल्म? ये छठवीं फिल्म है हमारे गेम पर, पहली फिल्म थी हमारी वो बहुत पहले, एक तो आमिर की साइकिल वाली की है, साइकिल रेस, देवानंद की एक क्रिकेट वाली की, फिर शाहरुख के साथ चक दे इंडिया हॉकी के ऊपर है, और फुटबॉल के ऊपर एक पहले भी बहुत पहले किया हुआ था, लेकिन ये है फुटबॉल का, चिड़िया खाना भी है, सारे गेम हो गए हमारे जी। कौन कौन से वैसे गेम हैं, या फुटबॉल की मैं अगर बात करूँ कि वैसे कौन कौन से गेम जो आपके काफ़ी करीबी हैं, फुटबॉल या फिर हॉकी? फुटबॉल में बंगाल में जन्म हुआ है तो फुटबॉल बहुत नज़दीक होगा, मोहम्मडन क्लब और मोहन बगान ईस्ट बंगाल, बचपन से सुना हूँ, देखा हूँ, दैट वाज एन एनवायरमेंट ऑफ फुटबॉल। फुटबॉल का एनवायरमेंट पूरे हिंदुस्तान में सब जगह नहीं था, कहीं कहीं है, किसी किसी स्टेट में, और विश्व में भी बाहर नहीं था, अमेरिका में नहीं रहा, तो बॉल का दूसरा खेल होता है लेकिन फुटबॉल नहीं होता। अब ये जो IMG रिलायंस ने शुरू किया है ये फुटबॉल का लीग,
ये फुटबॉल को ऊपर ले जा रहा है। हमारे देश में बहुत सारे गेम्स हैं कबड्डी से लेकर के, जो उसको ठीक ढंग से प्रमोशन करने की ज़रूरत है। फुटबॉल के ऊपर एक नसीर और गिरीश कर्नाट की भी फिल्म है पहले, तो फिल्में जो हैं आप रेफर कीजिए, ऐसे क्वेश्चंस रखिए जो आपको रिसर्च करना पड़ेगा। अंजन श्रीवास्तव से बात करेंगे तो पहले रिसर्च करना पड़ेगा। जी जी जी, क्यों? जैसे ये पूछ रहे हैं क्योंकि रवि किशन जी भी हैं इस फिल्म में, आप भी हैं, तो मतलब आप दोनों को हम साथ में देखेंगे फिल्म में? नहीं। ओके। मेरा भाऊ के साथ है, मतलब भाऊ यानी अपना पुराना पुकार का साथी नामदेव, और प्रशांत के साथ है सिक्वेंस, ही वॉज माई स्टूडेंट, ओल्ड स्टूडेंट, जब एक किसी समय वो क्रिकेट का कैप्टन हुआ करता था और जीत के लाया था, उसका रेफरेंस बच्चों को दे रहे हैं, और प्रशांत भाऊ के ऑन बिहाफ ऑफ भाऊ वो हमारे पास आके सौदा कर रहा है, एंड आई एम वेरी मच वरीड एंड निराश होता हूँ। बहुत अच्छे डायलॉग्स दिए उन्होंने, राइटर भी हमारे डायरेक्टर हैं मनीष तिवारी, एंड बहुत अच्छा लिखा है। क्योंकि एक आखिरी सवाल, क्योंकि आपने कहा कि खेल को, खेल की जो भावना है, खेल को हमारे हिंदुस्तान में उजागर करना चाहिए, एक्टर को सपोर्ट करना चाहिए, इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी से भी आप कुछ अपील करना चाहेंगे कि खेल की? मैं उनको क्यों अपील करूं? खेल वो हम लोगों को अपील करते हैं, उनको सुनेंगे हम। क्योंकि देखिए खेल के ऊपर आप सभी लोगों ने अपना बहुत ही अच्छा योगदान किया, आपने जैसा खेलता आपने छठी फिल्म की, खेल को और ऊपर लेवल ले जाने के लिए उनसे भी कुछ अपील करना चाहेंगे, कुछ मैसेज देंगे आप और ऊपर ले जाने? हमारे जैसे लोग, परेश जी अगर अपील करें तो जल्दी सुनेंगे, मेरी पहुंच नहीं है प्राइम मिनिस्टर। चलिए, थैंक यू सो मच। ये कोई भी हो, बुला दुनिया का, ओबामा भी आ जाए तो नहीं डरना, बोलते हैं ठीक है, लेकिन चल रहा है डरने का, कितना भी चढ़ाई करे अगर सच बोलेगा ना उसको, आज जो ये इतना चढ़ा रहा है तो चढ़ाने वाला नहीं। सर, चिड़िया खाना आपका जो मूवी आ रहा है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? एक मुद्दे को लेकर ये फिल्म है, हमारे शहरी भू माफिया जो होते हैं जिनकी नज़र हमेशा ऐसी खाली ज़मीन पर होती है, जिसको हथियाया जाए और उस पर बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाई जाएँ और अपनी जेब भरी। सो मैं इस फिल्म का मैं विलन हूँ, और बहुत ही धूर्त, बहुत ही काइयाँ, और बहुत ही एक लालची कुत्ते की श्रेणी में रखता हूँ मैं सके कैरेक्टर्स को, जो जिनको अगर मनमाफे की रोटी ना मिले तो काट भी लेते हैं। तो मर्डर करना, किसी का भी नुकसान कर देना बहुत इनके बाएं हाथ का खेल। सो ये इसकी नज़र एक ज़मीन पर पड़ती है जो एक स्कूल के एक मैदान है जहाँ पर बच्चे खेलते हैं, और इस ज़मीन की कॉस्ट है 500 करोड़ रुपया। इतनी कीमती ज़मीन पर जब इसकी नज़र पड़ती है तो किसी भी तरह से ये इनके इन प्रकार इन हर तरह के वो तरीके अपनाता है इसको हथियार लेने के। से एक लोकल गुंडा है, अपनी कोशिशों से ये ऐसी स्थिति क्रिएट कर देता है कि अगर इस ये करार दे देता है कि ये जो ज़मीन है इसका भी कोई यूज़ नहीं है, क्योंकि ना तो इस पर खेलने वाले बच्चे कोई बड़ा स्पोर्ट्समैन बन पा रहे हैं उन्हें कुछ, तो ऐसी स्थिति क्रिएट कर देता है। और फिर इस बात पर बात आ जाती है कि अगर ये बच्चे, अगर ये मैदान यूज़फुल है और इसमें खेलने वाले बच्चे अगर एक अच्छा अपने आप को स्पोर्ट्समैन साबित कर देते हैं तो ये ज़मीन उसकी, अदरवाइज़ इस पर बढ़िया सी बिल्डिंगें बननी चाहिए और हमारे शहर का भला होना चाहिए, शहर की सौंदर्यीकरण में इसका हिस्सा होना चाहिए। ओके गोविंद सर, जब भी आप किसी भी फिल्म का हिस्सा हो बनाते हैं, चाहे सरफरोश हो या बेहतरीन अनगिनत फिल्में हैं, अपनी मौजूदगी दर्ज कराते हैं, डायलॉग डिलीवरी भी आपकी खास अंदाज रहता है, जिस किरदार में आप रहते हैं उसी लहजे में चले जाते हैं, क्या खास ऐसा था फिल्म का हिस्सा बने जब डायरेक्टर ने या मेकर ने आपको अप्रोच किया, क्या खास ऐसा आपको लगा आपने हाँ कहा कि हाँ मैं इस फिल्म का हिस्सा बनूँ? ये एक जेन्युइन कोशिश है हमारे, जो बॉम्बे की भी बात लें या महाराष्ट्र की बात लें, तो
जैसे कि स्थितियां हैं जहां पर बच्चों को खेलने की जगह नहीं है, जहां पर पार्क्स नहीं हैं, लोग धड़ाधड़ बिल्डिंगें खड़ी कर रहे हैं, एक जेन्युइन प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है, तो इस तरह की समस्या के साथ ये फाइट है। सो मुझे लगा कि एक बहुत जेन्युइन एफर्ट है और जिस तरह की स्क्रिप्ट लिखी गई है और जिस तरह से डायरेक्टर ने नरेट की और जिस तरह का कंसेप्ट है डायरेक्टर का, एक अच्छी फिल्म बनेगी और हमारी सोसाइटी के हित में कुछ जो काम होना चाहिए उसमें से एक ये काम होगा। लगान की याद आती है मैं जब फिल्म की आपकी स्टोरी लाइन समझता हूँ थोड़ी बहुत, कि इतना आप ये मैच खेलिए जीतिए तो लगान माफ, आप ये मैच खेलिए तो आपका ग्राउंड आपका, कैसे देखते हैं आप इस समानताओं को, क्या कहना चाहेंगे इन समानताओं के बारे में? समानताएं तो हर जगह होती हैं, हर लेवल पर होती हैं, ये भी ऐसा नहीं कि सिर्फ कहानी बुनी गई है और लगान को सामने रख के बुनी गई है, वो समानता तो नहीं है, लेकिन एक एक मुद्दे पर, एक मुद्दे की अगर फाइट है तो उसको कैसे जीता जाए, इसका एक माध्यम है ये और बहुत ही कारगर है, बहुत इम्पैक्टफुल है। जब हम कहा स्टोरी पढ़ते हैं तो लगता है कि हाँ ये बच्चे जीत जाएं, ये मैदान इनका हो जाए और ये मैसेज पूरे हिंदुस्तान में जाए कि हर कॉलोनी को, हर एरिया में इस तरह के मैदान चाहिए, इस तरह के पार्क चाहिए, क्योंकि ये हमारी इंसानियत, हमारे ह्यूमन बीइंग के लिए बहुत ज़रूरी है, अनिवार्यता है। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू सर। आपुन भी खेल सकते हैं ना? मैं बोला वो हीरो का है खेलने वाला।